एक व्यस्त शहर में एक कुत्ता रहता था। वह भौंकता नहीं था, किसी का ध्यान आकर्षित नहीं करता था, चुपचाप सड़क के किनारे बैठा रहता था। लोग कहते थे, यह कुत्ता किसी काम का नहीं है। और दूसरे कुत्ते दौड़ते थे, चिल्लाते थे, ध्यान आकर्षित करते थे। एक दिन अचानक रात में भयानक आग लग जाती है। सब दौड़ धूप शुरू कर देते हैं, चीख पुकार, अफरा तफरी। ठीक उसी समय वह शांत कुत्ता एक बच्चे का हाथ पकड़कर उसे आग से बाहर खींच लिया जाता है। बच्चे की जान बच जाती है। उस दिन सबने समझा, जो ज्यादा चिल्लाता है वह हमेशा शक्तिशाली नहीं होता, और जो चुप रहता है वह कमजोर भी नहीं होता।